तो गाइज आ गए हम एक और इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग वीडियो लेकर। दोस्तों आज हम जिस वीडियो एडिटर के बारे में हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों वो सेम टू सेम काइन मास्टर जैसा ही है। और दोस्तों इस वीडियो एडिटर की खास बात यह है कि ये बिल्कुल फ्री है और ये ऑफलाइन भी है। तो दोस्तों इसे डेटा ऑफ करके भी चला सकते हैं और इसमें आपको कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा, कोई प्रो नहीं लेना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके सारे इफेक्ट्स, साउंड इफेक्ट्स भी नए नए हैं, म्यूजिक सब फ्री। तो दोस्तों इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट हो मैं आपको बता देना चाहूंगा कि आज है हमारे YouTube चैनल का फर्स्ट बर्थडे। जी हाँ दोस्तों, आज हमारे YouTube चैनल का फर्स्ट बर्थडे है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को बर्थडे विश नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में जाइए और एक छोटा सा हैप्पी बर्थडे कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। आप देख रहे हैं ब्लाइंड टेक सत्यम YouTube चैनल। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और पास में ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो गाइस आ गए हम अपने होम स्क्रीन पर फोन के और चलिए चलते हैं वीटा ऐप में और देखते हैं क्या क्या फीचर है इसमें। तो ये है वीटा ऐप पे हम क्लिक करेंगे। दोस्तों ये है एप्लीकेशन का इंटरफेस। यहाँ पे पहला ऑप्शन है होम जो कि सिलेक्ट है, दूसरा हेल्प, यहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं। सेटिंग में कुछ नहीं है यहाँ पर। तो न्यू प्रोजेक्ट और उसके बाद यहाँ पर स्टाइल हमारे किसी काम का नहीं। और ये जो प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन है इसमें अगर हमने कोई ड्राफ्ट सेव किया है तो वहाँ से देख सकते हैं। तो हम चलेंगे न्यू प्रोजेक्ट में। न्यू प्रोजेक्ट हम करेंगे। दोस्तों यहाँ पर ऐप का अगला इंटरफेस खुल चुका है। यहाँ पर ऑल, यहाँ पे सभी सेलेक्ट कर सकते हैं। वीडियो, इमेज, तो मैं वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। 7:40 यहाँ पर वीडियोस आ गई हैं। 7:40 की वीडियो है। 4:50 4:50 तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद जैसे ही मैंने इस वीडियो पर डबल टैप किया उसके बाद मुझे बैक बटन के नीचे एक बटन मिलता है, माफ कीजिए बैक बटन के ऊपर एक बटन मिलता है, कंपोजिट बटन। इस पर हमें डबल टैप करना है। दोस्तों अभी ये लोडिंग हो रहा है। दोस्तों अभी ये लोडिंग ले रहा है। यहाँ पर ये हमें रेकमेंड कर रहे हैं कि आप स्क्रीन को ऑफ या शट डाउन, माफ कीजिए ऐप को क्लोज या स्क्रीन को ऑफ ना करें। दोस्तों ये लोडिंग हो चुका है। यहाँ से भी आप हेल्प ले सकते हैं। फुल ये कुछ नहीं है। यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं आप डायरेक्टली। ये है बटन जो कि है प्ले वीडियो को प्ले कर सकते हैं और ये वीडियो को रिप्ले। अभी ये डिसेबल्ड है, जैसे ही हम वीडियो को प्ले कर देंगे थोड़ा सा उसके बाद ये इनेबल हो जाएगा। दोस्तों मैं पहले वीडियो को प्ले कर लेता हूँ। मैं थोड़ा ही आपको दिखाऊंगा कि कॉपीराइट स्ट्राइक लग सकता है। तो गाइस आ गए हैं अपने होम स्क्रीन पर
तो दोस्तों मैंने ये वीडियो प्ले कर ली और उसके बाद मुझे यहीं पे जो लगाना है मैं यहीं पे लगाऊंगा। और ये किसी काम का नहीं है जो तीसरा बटन है। रात के 12:04। मैंने 4 सेकंड वीडियो प्ले की। 15। स्पेस है 15। 4:50। 4:50 की वीडियो है। हम टाइमलाइन को एक्सपेंड कर सकते हैं। ऐड मीडिया ऐड कर सकते हैं इसमें। स्टाइल ऐड कर सकते हैं। एडिट, ये जो एडिट वाला ऑप्शन है ये किसी काम का नहीं है, ये सिर्फ एक हेडिंग के रूप में समझिए आप। यहाँ से हम रेशियो चेंज कर सकते हैं वीडियो का, जिस तरह से वीडियो शो और वीडियो ग्रू में होता है। इफेक्ट लगा सकते हैं, वो नॉर्मल व्यक्ति वाले इफेक्ट। म्यूजिक, ये म्यूजिक लगा सकते हैं यहाँ से, म्यूजिक और इफेक्ट और वॉइस ओवर। यहाँ से टेक्स्ट लिख सकते हैं वीडियो पर। तो यहाँ पर मोर वाले में ऑप्शन है कॉपी, स्प्लिट, डिलीट, इसके अलावा और कुछ नहीं है। तो दोस्तों चलिए मैं म्यूज़िक में ही चलता हूँ। दोस्तों जो हमारे काम का है मैं आपको वही दिखाने वाला हूँ, एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको नहीं दिखाने वाला हूँ क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो सकती है। तो म्यूज़िक में चलते हैं और यहाँ पर फिर से वही बटन है जो मैंने आपको बता दिया है पहले ही, प्ले वीडियो वाले। यहाँ से देखिए, पहला है म्यूजिक, दूसरा इफेक्ट और उसके बाद रिकॉर्ड। ये रिकॉर्ड वाला जो बटन है यहाँ से हम बीच में से अपनी एक ऑडियो क्लिप डाल सकते हैं जिसे हम कहते हैं वॉइस ओवर। तो मैं अभी यहाँ पे एक इफेक्ट लगाऊंगा, तो मैं इफेक्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे इफेक्ट पर क्लिक कर दिया, ये वीडियो सिलेक्टेड टेम्पलेट, हम टेम्पलेट में नहीं लगा रहे हैं इफेक्ट, तो हम वीडियो में लगा रहे हैं, तो मैं इसको नहीं छेड़ूंगा। ये वही तीनों बटन है जिनके बारे में मैंने आपको बताया। तो मैं आपको एक्सप्लोर बाय टच से दिखाता हूँ क्योंकि मुझे स्वाइप करते हुए जाना पड़ेगा। यहाँ पे जो पॉपुलर म्यूजिक है वो मिलेंगे आपको। मैं राइट टू लेफ्ट स्वाइप कर रहा हूँ। यहाँ से शुरू होती है कैटेगरीज। पहली कैटेगरी है ट्रांजिशन। इलेक्ट्रिक इफेक्ट लगा सकते हैं हम, इलेक्ट्रिक साउंड इफेक्ट, इलेक्ट्रिक से जुड़े हुए जो भी साउंड इफेक्ट है। अपीयर साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। डेली लाइफ के साउंड इफेक्ट जो है। स्टेशनरी साउंड इफेक्ट्स लगा सकते हैं। क्राउड, फनी, एनिमल, 8-बिट, ये टोन्स होती हैं कुछ, नेचर, फूड, हॉरर और विंटर। तो इतनी कैटेगरी है दोस्तों। तो मैं एक कैटेगरी माफ कीजिए यहाँ से चूज कर लेता हूँ, हॉरर वाली कैटेगरी, नहीं फूड वाली कैटेगरी मैं चूज कर लेता हूँ, फूड। तो दोस्तों यहाँ पर अब मेरे सामने जो है फूड से जुड़े हुए जितने भी इफेक्ट हैं वो आ गए हैं। यहाँ 48 सेकंड का इफेक्ट है फ्राई करते हुए कुछ। इन्फो, यहाँ से इन्फो पे क्लिक करके आप जानकारी ले सकते हैं इनके बारे में। ये 5 सेकंड का, ये पहला इफेक्ट, सबसे पहला इफेक्ट ईटिंग, खाना खाते हुए। तो दोस्तों मैं आपको सुना देता हूँ, चलिए मैं आपको थोड़ा ही सुनाऊंगा दोस्तों क्योंकि कॉपीराइट का डर है। ईटिंग टू इफेक्ट भी सुन लेते हैं। तो ये पोरिंग जो है इफेक्ट जिसमें हम ग्लास में पानी वगैरह डालते हैं, तो वो इफेक्ट है, इसे भी सुन लेते हैं। दोस्तों सिंपली अगर हमें इस इफेक्ट को लगाना है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसी के बगल में हमें एक बटन मिलता है जिसका नाम है प्ले स्टेटस व्यू। इस पर हमें क्लिक करना है और ये पॉज हो गया है। तो आगे
यहाँ से हम आवाज़ को कम कर सकते हैं, इफेक्ट की, माफ़ कीजिए बढ़ा सकते हैं इफेक्ट की आवाज़ को, और यहाँ से हम कम कर सकते हैं। और इसके आगे यूज़ का बटन मिल जाता है, तो यूज़ पे हम क्लिक करेंगे और जैसे ही हमने यूज़ पर क्लिक किया इफेक्ट लग चुका है और मैं आपको प्ले करके भी दिखा देता हूँ। तो मैं आपको वीडियो शुरू से प्ले करता हूँ। पहला बटन है जो रिप्ले वाला, अब वो डिसेबल नहीं बता रहा, तो मैं प्ले करता हूँ इसे। माफ कीजिए दोस्तों, तो यहाँ गाइस से आ गए हैं अपने होम स्क्रीन पर फोन के। ये देखिए, चलिए चलते हैं Amazon ऐप। मैंने वहाँ पे रोका था गाइस, मैं आ गया हूँ अपने होम स्क्रीन पर। वहीं पे मैंने वीडियो को स्टॉप किया था और वहीं से मैंने वो इफेक्ट लगाया था। एक बार फिर सुनते हैं। तो गाइस आ गए हैं अपने होम स्क्रीन पर फोन के और चलिए चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, किस तरह से हमने बहुत ही आसानी से ये साउंड इफेक्ट लगा दिया। दोस्तों इस तरह से हमें इस ऐप में कुछ नए साउंड इफेक्ट्स, म्यूजिक, टेक्स्ट और भी बहुत कुछ जैसे वॉइस ओवर, स्प्लिट, कॉपी, ये सब मिल जाता है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ दोस्तों, कमेंट में एक प्यारा सा हैप्पी बर्थडे विश तो ज़रूर करें। मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। धन्यवाद।